Attacke. Also war das dann. Sir, actually this model based on the last April, and these were the sir, directions from the honorable vice chancellor. So that's our faculty, and that's the girls' hostel. Our man, sir, skills are there. So sir, because it was a hilly terrain, so we have to travel a lot of distance. So sir, on the directions of the honorable vice chancellor, sir, we planted here walnut, this local traditional walnut, sir, 250 plants. So in addition to this, we planted this elm. Sir, Elmus villosa. Sir, there are two kinds of the elm growing in the western Himalayas. One is Elmus valichana and one is Elmus villosa. Sir, valichana is an endangered species. We are having both of the species. We have developed the protocol for the propagation techniques. Sir, we planted the 2,500 plants last year of this elm, and we are having 98% of the survival. Only sir, 1 year. So these are the walnut. In this, we are having also sir. 98% survival. Sir, so here in short span of time, sir, what we did, we cultivated small patches that they are sanfine. And sir, these are the perennial fodder. Mm. That one sanfine. Mm. And good for deep root. So sir, we have planted it in our orchards also, which bees come and they, we get also advantage for the pollination. Sir, these are the bees. They are coming here. Yes, sir. Yes, sir. All of sir, we have planted actual glomerica. We are red clover, white clover. So many, sir, perennial fodders we have planted. Yes, sir. This is the lost area, and we have planted all this with the, these three kinds of the trees. Four kinds of trees, rather. This, sir. Haan, sir, ye porcupine ki, hum isko ye bandh hai. Kahi damage kare. Sir, hum isko iska mulch ka kaam aa jate hain. Grass kaatte hain, isi mein lagate hain. सर आगे सर आगे सर पकड़ दिन से सर व्हाट वाज़ द रिजल्ट रिजल्ट वाज़ दिस वाज़ द लाइन दिस वाज़ कॉपीड बाय दोज़ फार्मर्स दैट वाज़ व्हाट वाज़ अंडर कल्टीवेशन दिस वाज़ द मॉडल व्हाई वी गॉट दैट बाई द डॉक्यूमेंट्री वाज़ रिलीज बाय योर गुड सेल्फ एंड सर वी गॉट दैट फोटो कंपटीशन अवार्ड ऑल्सो फॉर दिस पीस ऑफ लैंड सर दिस वाज़ हाईली अप्रिशिएटेड व्हेन आवर एनी डिग्निटी कम्स हियर honorable vice chancellor is telling them go and visit Benihama. Sir, और मुझे मतलब मैं बहुत ही खुश हूँ इट लोन सोल वर्क ऑफ एग्रीपी इसमें हमने क्या किया ये सर जो आप देख रहे हैं स्टैकिंग सर ऐसे एक्चुअली जो हमारा यहाँ हाई डेंसिटी प्लांटेशन था वो आयरन के लगाते थे स्टील के लगाते थे हमने सर इंडिया सीडियो को नीचे ग्रो किया उन्हीं के स्टैक्स बनाए उन्हीं की स्टैकिंग लगाई सर नॉमिनल चार्जेस पे कुछ नहीं किया सर सर ये आप देख रहे हैं इसमें सर हम ऑयल निकाल रहे हैं और सर ये सिंगल प्लांट है अब ये मल्टीप्लाई हो रहा है इसी की सर हम कटिंग से रहे हैं उनको मल्टीप्लाई कर रहे हैं नर्सरी में बाद में इसमें ट्रांसप्लांट कर रहे हैं सर दिस इज वी हैव वेंट फॉर स्प्रेइंग ऑफ द इंसेक्टिसाइड्स दिस इज सर फूटिंग दिस ईयर दिस आर गोला मस्त यस सर 60,000 प्लांट्स एट द लीडरशिप ऑफ प्रोफेसर तारिक हुसैन मसूदिया स्टार एंड सर हियर आल्सो आवर डीन वाज प्रोफेसर तारिक मसूदिया आई एम हाईली थैंकफुल फॉर हिम फॉर हिज सपोर्ट एंड कोऑपरेशन He fully supported us, and sir, only this model was possible because of the support from the coffee. For that, from the core of my heart, sir, I thank the coffee team, especially your good. Same year, sir, we have planted. It's a bumper crop. Crop, if you observe, sir, this is the same as sir. Why you are reporting this, sir? Observe. हाँ sir. सर ऐसे भी इसकी सर इसका ये भाई भी बनाते हैं इसकी बुद्धि वो ज़्यादा तारीख सब कोई आती है हमें नहीं आती है तैयार होने को है सेलेक्शन वो तो अच्छा किया हाँ सर ना और सर देन सर विकर बिलो वी आर सर आल्सो वेरी एग्रीबिटिंग विकर बिलो दैट्स आर सर फ्रूट ट्रेडिशनल फ्रूट्स दैट्स अनदर ऑर्चर्ड हियर बट दैट कम्स टू बेयरिंग सर आफ्टर 10 टू 12 इयर्स आपके जो हमारे खास कश्मीर के जो ये सीआरपी एग्रो फॉरेस्ट्री की जो टीम ने जमीन पे अपने सोच को उतारा है जिससे हर एक व्यक्ति को सीखने को कुछ ना कुछ मिलेगा इसके सॉयल वाटर कंजर्वेशन का भी तकनीक है लैंड डेवलपमेंट का भी उदाहरण है पेड़ पौधों को कैसे इकट्ठा लगाना है इसकी भी उदाहरण है कैसे इस कोई एक एग्रोफोरेस्ट्री करते हुए इंडस्ट्री की काम
काम आ सकें उसके लिए भी एक विशेष रूप से ध्यान रखा है। और मैं इस पूरे टीम को, एसीआरपी एग्रोफॉरेस्ट टीम को बधाई दूंगा। और मेरे कलीग डॉक्टर हंडा भी बार बार कहते थे कि भाई चलते हैं एक बार देखते हैं ऑन साइट। हालांकि हम लोग पहले डॉक्यूमेंट्री फिल्म देख चुके थे, लेकिन अभी जमीन पर देखने के बाद असली काम कितना मेहनत करके किया होगा ये हमें महसूस हो रहा है कि एक फूड फॉरेस्ट के रूप में हम इसको देख सकते हैं। एक कृषि वानिकी का उदाहरण पूर्व मॉडल इसमें दिखाई देता है और इंडस्ट्री की लाभदायक भी दिखाई देता है। और हमारे देश में जहां छोटे किसान सबसे ज्यादा हैं, वहां इस तरह का प्रयास और प्रेरणादायक है, और विशेष करके किसानों को इससे प्रेरणा मिलेगी। सबसे पहले तो मैं ये कहूंगा कि हमारे निदेशक महोदय की मार्गदर्शन में और यहाँ की जो टीम है उसने ये बहुत ही बढ़िया काम किया है। उसके लिए मैं पूरी टीम को, यहाँ की फैकल्टी को और पूरी यूनिवर्सिटी के अथॉरिटीज को, बाकी डायरेक्टर सब उनको बधाई देंगे जिन्होंने ये पूरा सहयोग किया, जिसके कारण आज हम ये सफल यहाँ पर ये प्रयोग देख पा रहे हैं। तो ये चाहे नेचुरल रिसोर्स कंजर्वेशन हो या वाटर कंजर्वेशन के लिए मैयर्स हों, या बायोडाइवर्सिटी के लिए हो, या फार्मर्स की इनकम के लिए, ये बहुत ही अच्छा प्रयास है। और इस तरह के प्रयास हमें बाकी केंद्रों पर भी करने की आवश्यकता है। मैं इस केंद्र पर इससे पहले लास्ट टाइम 2014 या 15 में आया था, उस वक्त ये फैकल्टी की बिल्डिंग बन रही थी और ये पूरा बंजर इलाका था, तो तब ये उम्मीद नहीं की जा सकती थी कि इस तरह की सफलता यहाँ होगी। लेकिन इस टीम ने और हमारे संस्थान के निदेशक महोदय के मार्गदर्शन और बाकी यहाँ के सभी के जो बहुत मेहनत है वो रंग लाई है और ये आज हम इसको एक सफल प्रयोग के रूप में देख पाए।